नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको एक होम्योपैथिक कफ सिरप के बारे में बताऊंगा जो कि हर तरह की खांसी को कवर करता है। अगर आपको सूखी खांसी होती है, आपके गले में इरिटेशन होता है, आपको खांसी में बलगम आता है, आप धूम्रपान करते हैं और धूम्रपान करने की वजह से आपको खांसी होती है या आपकी खांसी काफ़ी पुरानी हो, तो आप होम्योपैथिक कफ सिरप स्टोबल की एडल्ट में 5 ml और छोटे बच्चों में 2.5 ml आधे कप गुनगुने पानी में डालकर सुबह, दोपहर और रात में खाने से आधे घंटे पहले लें। यह आपकी हर तरह की खांसी को ठीक कर देगा।